गाइस, तो आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो चलिए आज हम लोग बनाने वाले हैं ड्राइंग। तो चलिए ड्राइंग बनाते हैं। बनाने वाला हूँ फिंच बर्ड और इस कॉपी में बनाने जा रहा हूँ फिंच। गाइस ये बन चुका है मेरा। अब मैं इसको जल्दी से कलर करके फिर मिलता हूँ। लेकिन इसका कलर करना बहुत ज़्यादा हार्ड है। इसमें से ही दिख रहा है कि इस तरह की ड्राइंग बनाना आसान बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए बनाते हैं। गाइस इतना बन चुका है, आगे बनाता हूँ। हाँ तो गाइस बन चुका है ये, देखिए। इसके ऐसे तो नहीं बन पाया है, लेकिन अभी थोड़ा सा काम और करके देखता हूँ बन पाता है कि नहीं। ऐसा बन पाया है तो बताइए कैसा है कमेंट करके। तो बाय बाय गाइस।